आपका स्वागत है फार्मा एंड फार्मेसी रिसर्च चैनल पर। आज हम बात करेंगे ZX सिरप के बारे में, जो खांसी, जुकाम और गले की खराश में काफी असरदार माना जाता है। इस वीडियो में हम जानेंगे इसकी कॉम्पोजिशन, यूजेस, डोज, साइड इफेक्ट्स और प्रिकॉशंस। ZX सिरप एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। इसमें मुख्य रूप से ये इंग्रेडिएंट्स होते हैं: क्लोरफेनिरामाइन मलिएट, एलर्जी कम करता है; फेनिलिफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड, नाक की बंदिश खोलता है; डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड, खांसी को दबाता है; मेंथॉल, गले को ठंडक और आराम देता है। ZX सिरप का इस्तेमाल इन स्थितियों में किया जाता है: सूखी या एलर्जिक खांसी, गले की खराश और जलन, सर्दी जुकाम से होने वाली बंद नाक, छींक और एलर्जी की समस्या। बड़ों के लिए सामान्य खुराक 5 ml दिन में 2 से 3 बार, बच्चों के लिए डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही दें। याद रखें, खुराक व्यक्ति की उम्र और हालत पर निर्भर करती है, इसलिए डॉक्टर की सलाह जरूरी है। ZX सिरप लेने से कुछ मामूली साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे नींद आना, चक्कर आना, मुंह का सूखना, कभी कभी जी मिचलाना। अगर गंभीर लक्षण हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। कुछ बातों का ध्यान रखें: गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाएं बिना डॉक्टर सलाह के इसका इस्तेमाल न करें। अल्कोहल के साथ न लें। ड्राइविंग या मशीन चलाते समय सावधानी बरतें। बच्चों को केवल डॉक्टर की सलाह से ही दें। तो दोस्तों, ये थी जानकारी ZX सिरप के बारे में। अगर वीडियो उपयोगी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल फार्मा एंड फार्मेसी रिसर्च को सब्सक्राइब करना न भूलें।